बच्चों की खांसी से पाएं छुटकारा, जानिए 5 आसान तरीके। अगर आप भी बच्चे के खांसने और छींकने से परेशान हैं, तो अब आप अकेले नहीं हैं। आइए जानते हैं 5 नेचुरल होम रेमेडीज जो आपके बच्चे के गले को आराम पहुंचा सकते हैं और खांसी जुकाम को कम कर सकते हैं। पहला, अदरक। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, जो ड्राई खांसी और अस्थमा वाली खांसी को कम करने में मदद करती है। इसके अलावा यह नोसिया और पेन को दूर करने में भी मदद करता है। आप बच्चे को अदरक की चाय पिला सकते हैं या 1 चम्मच शहद के साथ अदरक के रस की कुछ बूंदें दे सकते हैं। दूसरा, भाप स्टीम। गीली बलगम वाली खांसी में स्टीम लेना काफी फायदेमंद हो सकता है, क्योंकि इससे बलगम ढीला होता है और सांस लेने में आसानी होती है। आप बच्चे को गर्म पानी से नहलाएं और बाथरूम में स्टीम भरने दें। फिर बच्चे को कुछ मिनट तक इस स्टीम में रखें। एक बड़े बॉल में गर्म पानी भरें और बच्चे के सिर को तौलिए से ढक दें, ताकि बॉल से निकलने वाली स्टीम को लगभग 10 से 15 मिनट तक बच्चा इनहेल कर सके। इस पानी में कुछ बूंदें यूकलिप्टस या रोसमेरी ऑयल डालने से राहत और बढ़ सकती है, क्योंकि इन एसेंशियल ऑयल्स में भी रेस्पिरेटरी को आराम देने वाले गुण होते हैं। दिन में 2-3 बार स्टीम देने से खांसी में जल्दी आराम मिलेगा। तीसरा, नमक के पानी से गरारे। नमक के पानी से गरारे करने से गले में खराश जैसे सिम्टम्स को दूर करने में मदद मिलती है, क्योंकि यह बलगम को बाहर निकालता है और दर्द में भी राहत देता है। 1 कप गर्म पानी में आधा चम्मच नमक मिलाएं और इसे पूरी तरह से घोल लें। नमक के पानी का एक घूंट लें। इसे कुछ पलों के लिए गले के पिछले हिस्से में बैठने दें और फिर थूक दें। खांसी में सुधार होने तक दिन में कई बार ऐसा करें। चौथा, ब्रोमेलेन। ब्रोमलेन पाइनएप्पल में पाया जाने वाला एक एंजाइम है। ब्रोमलेन में एंटी इन्फ्लामेटरी और म्यूकोलिटिक गुण होते हैं, जो कि बलगम को शरीर से बाहर निकालते हैं। बच्चे को पाइनएप्पल का जूस पिलाएं। ब्रोमलेन के सप्लीमेंट्स दें। सप्लीमेंट्स लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सलाह कर लें। 5वां, प्रोबायोटिक्स। हालांकि प्रोबायोटिक्स सीधे खांसी से राहत नहीं देते, लेकिन वो हमारी गट हेल्थ में सुधार करके इम्यूनिटी को इम्प्रूव करते हैं और एक अच्छा इम्यून सिस्टम इन्फेक्शन से लड़ने में मदद कर सकता है। लैक्टोबैसिलस एक प्रकार का प्रोबायोटिक कॉमन कोल्ड को रोकने में काफी इफेक्टिव होता है। लैक्टोबैसिलस और दूसरे प्रोबायोटिक्स वाले आहार मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हैं। मिसो सूप और योगर्ट जैसी कुछ चीजें प्रोबायोटिक्स से भरपूर होते हैं। प्रोबायोटिक्स के सप्लीमेंट्स के साथ साथ प्रोबायोटिक्स अपनी डाइट में ऐड करना भी अच्छा हो सकता है। इन सरल होम रेमेडीज को ट्राई करें और अपने बच्चे को सर्दी और खांसी के इन्फेक्शन से बचाएं। यदि आपने इनके अलावा कोई और होम रेमेडी ट्राई करी हो तो कमेंट में जरूर बताएं।